ऐसे मर्ज़ की जिसके अगर किसी को हो जाए तो मरीज़ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है तो नॉर्मली बीमारी है ना, हिचकी। अगर किसी को हिचकी आना शुरू हो जाए तो पता ये लगा कि जो है वो तो खुद परेशान होता ही होता है। अगर उसके सामने कोई बंदा बैठा हुआ है तो वो भी कहता है कि यार ये क्या परेशानी है, इसके लिए तूने इलाज क्यों नहीं कराया। तो ऐसी जो है हिचकी के बारे में बात करने जा रहे हैं आज कि ये होती क्यों है और इसको कैसे ठीक करेंगे। अब मैंने जैसे बताया कि दूसरा बंदा भी है, कहने लगता है कि ये क्या है भाई, तूने इसका इलाज क्यों नहीं कराया। तो सब लोग अपनी अपनी राय भी देने लगते हैं कि भाई तू ये खा ले, कि ये ले ले, जिससे ये सही हो जाएगा। तो वो भी बात करते हैं लोग, कैसी कैसी राय देते हैं, उनसे कितना फ़ायदा होता है कितना नहीं होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये हिचकी होती क्यों है। तो देखने में ये आता है कि हम लोग जैसे कि बहुत ज़्यादा भारी खाना जिसमें मिर्च मसाला तेल भी बहुत ज़्यादा है, ऐसा अगर खाना हम खाते हैं तो उसमें हिचकियाँ आना शुरू हो जाती हैं। को जो है जो लगातार खा रहे हैं, आए दिन खाते रहते हैं, फास्ट फूड कह लीजिए जैसे कि चाउमीन है, मोमोज, बर्गर वगैरह, ये अगर खा रहा है कोई ज़्यादा तो उसको खूब हिचकियों से परेशानी होती है। और ऐसी कोई भी चीज़ जिससे अपसेट रहे पेट हमारा, खराबी रहे पेट में, तो ये सारी खूब होती हैं उसको हिचकियाँ। तो मेन जो है वजह यही है कि हिचकियाँ कोई ज़्यादा अगर हम मिर्च मसाला तेल ही खा रहे हैं तो ये परेशानी खूब होती है। तो अब बात कर रहे हैं इसके इलाज की। तो इसके इलाज के लिए जिसको कुछ देर के लिए होती है और अपने आप सही हो जाती है तो उनके लिए तो कुछ खास नहीं है। कुछ लोग तो जैसे मैंने बात की कि जो है कुछ लोग अपने अपने नुस्खे बताने शुरू कर देते हैं। तो उनमें तो ये भी बता देते हैं कुछ लोग कि आप दूध पी लें। हाँ, और देखने में मिलता है कि दूध से रुक जाती हैं हिचकियाँ, कच्चा दूध लेके। इसके अलावा एक और फार्मूला बताते हैं लोग कि जो सफ़ेद रसगुल्ले आते हैं, आप वो लेके और उनका जो रस है ज़्यादा सा लेके अगर उसको भी इस्तेमाल कर लें तो भी ये हिचकियाँ रुक जाती हैं। अब ये हिचकियाँ चाहें लगातार बहुत टाइम तक आती हों उनके लिए भी है, ये बार बार जो परेशान है उनके लिए भी ये है, और कभी कभी हो रही है तो उनको भी ये फायदा कर देती है। अब मेन बात हम करते हैं अपने इलाज की, जो जिससे कि आए दिन ये परेशानी जो हो रही है वो ना हो। उसके लिए हमें करना ये होगा कि हमें सबसे पहले मार्केट से आता है जवारिश आंवला नाम से। तो जवारिश आंवला आप ले लें, सुबह शाम 10-10 ग्राम इस्तेमाल करना है। और मेन एक ये भी है कि मैंने जैसे बताया कि वजह आप जो मैंने बताई, वजह खत्म करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप वजह खत्म नहीं करेंगे तो कुछ नहीं होना है इसमें। तो मिर्च मसाला तेल ही बिल्कुल ना लें। और जिस टाइम में हिचकियाँ ज़्यादा आ रही हैं तो उस टाइम में आप ये करें कि हिचकियों के लिए जो है जिस टाइम में ज़्यादा आ रही है तो आप उस टाइम में 2 एक टाइम खाना बिल्कुल ना खाएं। तो उसकी वजह जो है साथ में आराम अच्छा मिल जाता है। मालूम ये हुआ कि पेट भरा हुआ वैसे ही है और आप उसमें हिचकी जो है खाना और खा रहे हैं तो हिचकियाँ और बढ़ जाती हैं। तो 2 एक टाइम खाना ना खाएं, बाकी के आगे तक परेशानी ना हो तो उसके लिए मैंने बताया जवारिश आंवला सुबह शाम 10-10 ग्राम ले लेना। और जवारिश आंवला के साथ साथ में एक चीज़ और आती है शरबत संदल, ये भी लेना है आपको। ये 20-20 ml सुबह शाम लेना है। साथ में दोनों चीज़ें ले लें एक साथ। तो इनसे आप अगर मैं समझता हूँ हफ्ते भर इस्तेमाल करें तो आराम होता चला जाएगा। बाकी के 1-1.5 महीने कंटिन्यू इस्तेमाल करें तो ये परेशानी मैं समझता हूँ परमानेंटली सही हो जाएगी। और खाने का मैंने बता ही दिया कि परहेज में मिर्च मसाला तेल ही की चीज़ें बिल्कुल ना खाएं। और खाने में मूंग की दाल है ना, और हल्की हल्की जो भी चीज़ें हैं वो इस्तेमाल ज़्यादा करें।